हेलो गाइस, कैसा है ब्लॉग। वेलकम बैक आ न्यू ब्लॉग। आज हम करने वाले हैं बाइक मॉडिफिकेशन। आज हम कराने वाले हैं टायर चेंज। हमने पहले से सोच रखा है, हम उसका टायर चेंज कराएंगे, उसका 100 नंबर डलाएंगे। और देखने में वो 110 लग रहा है, पर है तो वो 100। उसकी गुड्डी वगैरह देखेंगे, वहाँ पर पसंद करेंगे हमको। आप जैसी आपको अपनों अच्छी लगी, हम वो टायर अपनी बाइक में इंस्टॉल करा देंगे। और भैया आप बताना उसमें रिम वगैरह कौन से डलाएं। मेरी सोचनी तो ये है, मर्सिडीज़ के एस वाले में से डलाएंगे। अभी तो ओनली टायर चेंज कराएंगे बड़ा वाला। तो ओके गाइस, सुनो मिलता है शॉप पे ही जाके। गाइस ਆਪਾਂ ਪਵਾਲਿਆ 100 ਨੰਬਰ टायर मोटा ਤੇ हब चेक करो गुड्डी बहुत सोहनी लग रही है ਤੇ बहुत एक्सपेंसिव लुक आऊगी। इंडिकेटर वगैरह भी कर दो सही है। ਤੇ देखते रहो ब्लॉग। ਆਪਾਂ ਪਵਾਇਆ ਕਰੋਲ ਦਾ टायर। चलो देखते हैं की बनता। ਤੇ गाइस ਵੀਰੇ ਆਪਾਂ टायर ਪਵਾ ਲਿਆ 190 रोलेक्स पता नहीं ਕਿਹੜਾ ਇਹ ਰੀਲੋਰ, हाँ ਉਹਦਾ ਆਪਾਂ ਪਵਾ ਲਿਆ। ਤੇ बहुत ही बढ़िया पिया गा। आ कंपनी है टायर मोटी खब वाला पवा लिया आप। हम पूरी बढ़िया लुक आ रही है। तो आप बाद चो कोशिश करें मगराल वगैरह अद्धा करा देंगे। तो थोड़ा दिखाने यदि रील्स टाइप थोड़ा शॉर्ट्स चेक करो तो कि ओके गाइस, तुम लुक देख सकते हो पूरे टायर की। तो इन्हू चला लिया सी थोड़ा हम लिपड़ गया वैसे ये। तो मैं शूट बाद कर रहा गा। तो वो तां करके नहीं आ रहा वीरे, आप लाइट वगैरह इंस्टॉल की सी, तां करके थोड़ा लेट हो गया। हाँ जी वीरे। तो ओके गाइस, यूट्यूब चैनल सबसक्राइब जरूर करियो। तो ओके गाइस, हम करके दिखाने हैं आप कि लाइट इंस्टॉल कितने। इधरों आप इंडिकेटर कितना आना, इंडिकेटर चलन लग गए भाई। तो आप वो जी रिम वाली लाइट आ वो इंस्टॉल कर ली सी। वीरे तुम दूरों देख सकते हो है टायर कितना घंट लगता है। मूल वाला पतला ही लगता है, बट वो बहुत ज़्यादा घंट लगता। तो इधरों आप इधरों करके ओके गाइज, अज के ब्लॉग लिए इन्ना ही। सानू आई होप सानू ब्लॉग अच्छा लगा होगा। तो लाइक कमेंट जरूर शेयर करके दसियो। तो तुसीं दसियो आप ब्लॉग मॉडिफिकेशन के बारे पाइए कि नॉर्मल ब्लॉग पाइए, बाइक मॉडिफिकेशन के कार मॉडिफिकेशन। प्लीज़ गाइज जरूर दसियो। तो थैंक यू गाइज, मिलते हैं नैक्सट वीडियो। लाइक सब्सक्राइब जरूर करिए। ओके गाइज।